जी अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू आवर ब्रांड न्यू व्लॉग। वेलकम बैक हो गया जरा खूबसूरत व्लॉग ना जनाब मसल से जा गए हैं रेडी शेडी हो गया व्लॉग करे किंदा स्टार्ट कल जनाब उस भैन भ्रा जनाब व्लॉग चेक किया उसी कि जनाब आज़ाद कश्मीर में जनाब बैंक सर्विस जनाब ऑन हो गई UBL बैंक तो और काफ़ी सारी ब्रांचा बंद सी लाइट बंद सी BAJ के बंद सी तो आहिस्ता आहिस्ता इंशाल्लाह वो भी खुली जासन पर चलो UBL बैंक जनाब खुली गई तो चलो उस नाल लोग मुस्तफीद हो जासन। ज़ाहिर गल है असा जनाब जाना पैना सा कलर साइदा यानी कि खिता पठवार भी जाए तो जनाब कोई पैसे शैसे कढ़ने पैने से तो बड़ी मुश्किल ज़ाहिर गल पार जाने के काफ़ी सारा एक्सपेंस चाहिए ना उसे पता पेट्रोल आजकल बड़ा महंगा हो गया 310 रुपये जनाब लीटर हो गया तो ज़ाहिर गल हालात और वाक़यात जनाब बड़े मुश्किल है। तो बिल्कुल जनाब सुबह सारी जनाब सो रूटीन लाइफ चेक कर माशाल्लाह बड़ी खूबसूरत किस्म जनाब बारिश हुई इंट्रो थोड़ा लेट लगना तो दिहाड़ी ने जेह्ड़े मामला सिलसिले वो जनाब सो तक सो तो एक बार मज़ा आ जासी अपर जनाब आ गए से व्लॉग स्टार्ट किया सी तो बेगम साहब का मौसम है थोड़ा ठीक है तो मक्खन ने पराठा पकाए दे है तो किसी को जनाब कार का देसी मक्खन तो वो जनाब मक्खन पी रहा तो बेहतरीन किस्म का जनाब पराठा जो पकसी ना आवाज़ ऐसी आवाज़ ऐसी लेकिन पराठे का रंग मोड़ा है तो किसी को ये जनाब देसी घ्यो तो मक्खन मां को देसी घ्यो नहीं खाना मक्खन खाई गिना ठीक है मक्खन टेस्ट डिफरेंट होना ना तो नाल अचार नाल सिस्टम मैं चलो सुबह सुबह सा कि माहौल प्रॉपर दसिया जाए ना जनाब चेक कर सकने नाल नहीं सामने सामने बहुत बड़ी खबर है बेगम साहिबा जिंदाबाद। तो कि सकने हो हमारे पराठे हो चुके हैं रेडी मक्खन वाले जनाब बेहतरीन किस्म ने माशाल्लाह खूबसूरत नाल कारना देसी अचार तो जनाब नाल माश नहीं दाल ठीक है तो जनाब पराठा भरने प्रभु तत्ता भुना बनी गए तो ना जनाब थोड़ा जहा चार नासा इधरों जनाब दाल शरीफ मक्खन पराठे ना स्वाद आई गया। ज़ाहिर गल मौसम खूबसूरत है तो मैं क्यों ना सोचा कि जनाब अचार पराठा और जनाब दाल शाल खाई है वो जनाब फिर टाइम नाश्ता करने हैं नाश्ता करी दिहाड़ी रूटीन लाइफ जारी है जो दूसरा जो मामला बारिश शारिश जे कि जो है वो इंशाल्लाह फिर नालों नाल शेयर किया जा सकता। वाह जी वाह नाश्ता वगैरह किया तो जनाब हूँ आया तो गड्डी नंबर 77-78 या पता नहीं कड़ी गड्डी है हाँ 987 मैं नंबर बावा भूल ही जाना बावा ही याददाश्त चंगी है ना 987 है जनाब पिंडी रूट ना सॉरी लोहराना रूट ये लोहराना रूट है इसलिए जनाब नया नया करी दी तो पड़ास भी आया तो चढ़ छड़ फिर भी उसका कि दिहाड़ी जनाब बारिश वारिश का इम्कान है चलो दुआ करो कि बारिश वारिश हुई जाए बारिश हाँ जी बारिश बिल्कुल दिहाड़ी उसी तो गड्डी नंबर 1 जनाब इस तरह लगी हुई टापो टाप तो माशाल्लाह चलो इधर है कि नहाने ने इन्हें फ़ायदा कि मक शक माशाल्लाह चंगी तगड़ी होनी थी ऐसा कौन जनाब वाह जी क्या बात है सुबह सुबह का टाइम है मैं आके रोकूँगी थोड़ा सा गड्डी नंबर 987 दसी हो रहा ना बाबा इसलिए बाबा सौ मैं ठंडे पानी ना मज़ा आई जाए हैं बाबा इसा पानी मोटर लाई दे चलो ठीक है मोटर लाई दे बावे के नाल ले हाँ बावे का नंबर अब 75-78 आ जाए गड्डी भी ना सही ठीक है ऐ तक माहौल माशा सारा कुकड़ के डके मैं चलो जरा कि देसी माहौल ही दसी जरा ना। हाँ जी जनाब व्लॉग स्टार्ट किया सा तो जनाब कोई देर रेस्ट किया तो हूँ जनाब गहन उठे हैं तो माशाल्लाह माशाल्लाह मौसम तो बड़ा खूबसूरत बनता हुआ पर बारिश स्टिल नहीं हुई कल सो व्लॉग जनाचा किया सा कि बड़ी बारिश बनी ताई सी पर हो ही नहीं सी तो अज गहन मौसम तो बनता बारिश है ना चलो तक कोई उसी ना उसी ये अगले सीन तक जी काली आंधी उधर बनी ताई तो जनाब तो कि सकने हो ठीक है जनाब मोल माशरा इसलिए जनाब माल डंगर लगा हुआ खाने पे जनाब खल शल कतावा ठीक है तो टोनी तो मंटोना जनाब बैठे हुए मौज मस्ती करे मंटोना बैठा तो टोनी सुता हुआ ठीक है जनाब तो कि सकने तो वाह शाह चुलनी भी
वाह जी वाह, मौसम तो बेहतरीन हो गया। टाइम हो गया 3:30 बजे ना, ठीक है। तो और घंटे 1.5 घंटे जी इंशाल्लाह प्रोग्राम से पता होना लिखने ना कि जाना, वीडियो शीडियो बनाना पैना, तो अग्गें पिच्छे भाई साहब जाना पैना, ठीक है। तो हूँ इतना जनाब वेट करने पे मौसम, हाय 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 चेक करो भाई साहब, सही बारिश बनी तो ही नहीं, पर हुई जाना, दुआ करो कि बारिश हुई जाए। तो जनाब तकने पे हुए मोल माशरा, कुकड़ शुकड़ लगे हुए, बस बारिश आई जाए जनाब, जोर मौसम बनता, ठीक है जनाब। सारा सीन शीन तकी गिनो, तो थोड़ी देर कार ही रेस्ट वगैरह करने, तो इंशाल्लाह 4:30 पौने 5 यह जो मौसम रहा 4:30 निकली जुसा, तो जे बाद जगह को थोड़ा जहा मौसम चेंज हुआ तो फिर थोड़ा लेट दिखसा। गर्मी बड़ी है, पड़ास भी है, तो उधरों आ बल्ले बल्ले चली गई जी बारिश आई रही पिंडी साइड आई ना, तूफानी किस्म में जनाब, उधरों बारिश आई उधर वही थोड़ी देर पर काफ़ी गजना सा कि शायद बारिश उधर भाई साहब पिंडी साइड लगी हुई है, ठीक है। ये उधरों नेरा जनाब भाई रहा है, देखो हाय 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 कैसे सीन है, देखे नहीं देखे गजना दूर आवाज़ कह तो इसी जनाब रिकॉर्ड होनी उसी नहीं, पर मिकी आवाज़ नहीं आई रही कि बदल उधर गजना पे जनाब, पिंडी इस्लामाबाद साइड गुजर खान साइड नहीं, उधर जनाब भाई साहब बारिश लगी हुई। तो चलो हूँ तकने जो मौसम जो कुछ भी हालात और वाक़ जरा कोई सिस्टम माहौल माशरा वो जनाब निकलसा जुसा दोस्त यार मिलसन, तो तकने जो बारिश हो तो बारिश ना फैलाओ, उससे पता बेहतरीन होना। पर हूँ तक दुआ करो बुरान रहमत नज़ूल, से पता गर्मी बड़ी सख्त है, तो गर्मी प्रोग्राम बढ़िया वा। एक चिट्ठी जो है नैट कौनी पता नहीं नैट कदू ऐसा नहीं इस मुल्क ना क्या बनसी जिदा बगावत शुरू हो जाना उला भाई मुल्क बनने नहीं, उला मुल्क जनाब त्रुटी जाने। बस अस दुआ कर सकने कि अल्लाह ताला रहम करन जनाब, ठीक है। तो ये जनाब मकशक तक ही ना, ठीक है। वाह जी वाह क्या बात है। चलो हूँ जुलने अंदर, तो बाद जो सिलसिले मामला जो कुछ भी होया वो फिर इंशाल्लाह नालों नाल से चेक कराया जा। बाहर तक तो माशाल्लाह माशाल्लाह बरान रहमत ना नजूल भी होना है, तो किसी को चढ़ शड़ जोर पे भी उधर गजना भी पिया, अचनी भी बारिश। चलो तकने कि बारिश ऐसी ना ऐसी, ये अगले सीने बाबा लगे हुए इसलिए माल बचने टाइम है। उधर सही बदल बाबा गजना पिया, हाँ हाँ करिए ना, वाह जी वाह तकी कि ना। मैं चलो ज़रा सही मौसम दसा तो उधर मक माशाल्लाह खूबसूरत होगी, हाय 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 यहाँ तक जी सीन मोल माशरा, उधरों तूफान आई रहा चेक करो। ये टटीरी बोलनी है तो कोई आवाज आवाज सुननी भी, वाह इधर तक हमारे बच्चा पार्टी बारिश ना मौसम आया इतना दौड़ो दौड़ लगे हुए। इस्माइल साहब इस तरह कौन अपनी गड्डी की दी वाकर तो जनाब लगे हुए। हेलो क्या कर रहे हो? वो इस्माइल बदल अच्छना पे बदल बदल अच्छना पिया बदल ना अच्छे नहीं कच्ची इतने नासी हाँ नहीं कच्ची इं नाशी कपड़े लाई था नंगी मुंगी हुई जैसी हैं ये तो क्या डड जी पापा भी नासन दो नाशा दो प्यो पुत्र अल्लाह गड्डी चलानी है चलाओ ब्रुम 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 जी कुदा पिया गड्डी जी गड्डी आ देखिए जनाब ये तो गड्डी बंद ही ताया मारसन नहीं आ जा है जनाब तो किस सकने हो माशाल्लाह गजी रहा हाय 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 सही बारिश बनी ताई ने हाँ जी जनाब सब पहले मौसम तकने से बदल गजना सा अचानक भाई साहब माशाल्लाह माशाल्लाह खूबसूरत बरान रहमत ना जनाब नज़ूल हो गया बदल गजना ही गया तो मैं बारिश की इंजॉय करना तो बनता है भाई साहब। हाँ जी इस्माइल साहब लगे 10 ना 96 पहले प्यो भी ना देना बाद पिनो वाले की सब
तो हम बादशाह जनाब खलते हुए हम बादशाह की जनाब इंजॉय शुरू करते हैं। दूसरे कपड़े तो चेंज करिए मैं बाहर पड़ चली जा सकता रात में नैया मुइया करी कि ना ठंडा ठंडा मौसम हुआ। इस्माइल साहब दोनों इशारे करने में पापा मैं भी अच्छा ऐसे आ जा मुड़ी दसी है दिल नहीं करना थे सर मैं तो भाई साहब इंजॉय करता कोई देर ना क्या तो बारिश उनकी कोई देर रखी आज वीडियो जाहिर कर जब बारिश है तो फिर वीडियो तो मुश्किल है बनाओगे अच्छा चलो आज ना सही कहा ले जैसी कोई टेंशन नहीं है पर कोशिश करता जब बारिश चलेगी तो फिर जनाब जूसा वीडियो शूडियो लासा जारी करता तकरे हो तो इंजॉय करने हो तो बारिश है ब्लॉग तो से बता इंटरेस्टिंग होना तो बाद भी जूसा तो निकलती तो बाजार शायद सही इंसान बारिश के बाद डडियाल खूबसूरती जनाब भाई साहब साकी चेक कराई जैसे आए और इंजॉय कर देगा मज़ा आ गया सरकार मज़ा आ गया बड़े दिनों के बाद जनाब आज बारिश आई तो बारिश जगह नहाना पे असा हूँ थोड़ा जहा बाहर आई गया तो मैं बाहर सारी गल मोल माशा तो दिखा इंजॉय करने पे मौसम की टोनी तो जनाब सारे तो बारिश माशाल्लाह खूबसूरत बारिश लगी हुई है जनाब हमारे गांव में बड़े दिनों के बाद भाई साहब बारिश है में कोई सही तूफानी बारिश है ना तो मज़ा तो आना भाई साहब उसला में बिल्कुल फुल सिजी मुझी गया चलो कोई खैर है मज़ा आ ही रहा कि गर्मी बहुत ज़्यादा सख्त सी तो गर्मी में से पता बरसात के मौसम में तन्हाई के आलम में मैं घर से निकल आया बोतल भी उठा लाया अभी जिंदा हूँ तो जी लेने दो पी लेने दो बड़ी बरसात में जी लेने दो आज की शाम बड़ी ओजिल है आज की रात बड़ी कातिल है सारे पैमाने हटा दो यारो सारा मैं खाना पिला दो यारो मैं कदूं में तो पिया करता हूँ अब चलती राहों में भी पी लेने दो मज़ा आ गया तो क्या नहीं कैसे नज़ारे बारिश माशाल्लाह लगी हुई बहुत तेज़ नहीं पर ठीक है चलो मक्का तो थोड़ा जहा त्रोस हुई जैसी मोल माशाल्लाह तो जुलने हूँ अंदर ये कपड़े वगैरह चेंज करी किन्ने थोड़िया नईया हुई गया ना समझा करो ना पर मौसम ठीक हो गया जनाब भाई साहब हूँ बल्ले बल्ले में तुरना क्या कि चप्पलों मार तिलकड़ियाँ ये ना मेरा प्रोग्राम बढ़ जाए चलो मैं अंदर जूं दो तो थोड़ी देरी जियाँ जड़ा मोल माशा जे कि सिस्टम लटर पटर जे कि जो है ना वो जनाब उस की दसिया जासी भाई साहब जनाब बारिश करती थी तो हूँ जनाब जुले अपनी लोकेशन पर वीडियो लाने तो वाह माशाल्लाह बड़े बड़े खूबसूरत जनाब चली रही ठंडी ठंडी वाह मज़ा आ गया बड़ी गर्मी से सख्त ठीक है सुबह टाइम जनाब तो किसी मोड़ा कह ली तो जनाब जा ही रहे ये जनाब अली तो कासम होरानी कोठी तो जनाब अंकल महबूब होरानी ठीक है तो जनाब तो किस सकने हो माहौल माशरा तो वो जनाब जुलने तुस जबान चो कि जनाब दसी होने जनाब दुध नाल है वा दुध देसा तो फिर सीधे जनाब राशु शबीर साहब की चाने बदल फिर बनना बगैर तो वापस बदल मुर्सी मुर्सी चलो जरा सीन जो मामला सिलसिले होए जड़े टीटो पार्टियाँ हुई और फिर जनाब भाई साहब नालों नाल गया तो बनेरा उधर सही बया उस मेरे पुरानी साइड कोर पे भी चलो तक क्या बना तो किसका माशा मोड़ा गैलरी खूबसूरत मस्जिद ठीक है तो जनाब अगर जुलने ठीक है जनाब तक कि ना वाह जी वाह क्या माहौल माशरा है बारिश के बाद डडियाल की खूबसूरती जनाब चेक करी कि नो फुटे छुटे साफ हो जाने ठीक है वाह जी वाह तक नो आशा चुने भी ठंडी ठंडी तो लगी भूखी जुले पहले बिरयानी शानी खाने कि इस सुबह नाश्ते बनिया तो खाई तो फिर सीधे जनाब पहुँचने अपनी लोकेशन पर हाय हाय चेक कितना ने वाह जी वाह A few inches later. ਹੁਣ सच्चे लोगों का गाँव सो चानी विच जा रहे हैं तो मैं चलो जनाब जो बारिश तो बाद जनाब डडियाल से खूबसूरत दसिया तो इधर काफ़ी सारे चाड़ शाड़ पे भी अजा भी कोई पता नहीं बारिश है ना स्टिल शापरा नहीं याद कौन रही चलो अगो खाका बात उच्चे कि यार आशा शबीर साहब को बोड़ी किसा ठीक है चाचा जंगीर जंगू साहब तो थार स्टिल बैठे सुनो जल्दी जाने ठीक है थोड़ा लेट जाने मंजली सच्ची गल होनी गर्मी दिल नहीं करना निकले ना वो टाइम हो गया 5:15 बजे ना ठीक है जनाब तो किसी ने सोचा नहीं तू जा रहा मैं चलो जिले जुले सके थोड़ा जहा माहौल माशरा दसा मोटरसाइकिल बंद किया हुआ ग्रिड को बंद करना सरकार तो तोड़ गया जाना चानी ने बोर्डा तक ठीक है
ਉਹ ਟੋਰੀ ਉਹਨਾਂ ਬਲਾਈਆ ਜੀ ਇਹ ਗੱਡੀਆਂ ਦੇ ਤੇ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲਾਂ ਦੇ ਖਦੇ ਗਏ ਵਿਚਾਰੇ ਸਕਨੇ ਸਚਾਣੀ ਨਹੀਂ ਖੂਬਸੂਰਤੀ ਠੀਕ ਹੈ ਆ ਦੇਖੋ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬੜੇ खूबसूरत जनाब कोठियां छोटियां जनाब सचानियां लैनियां ये तू जेना राशा शबीर साहब वेट करने असन कि उस्मान कुदर गया चलो मैं देखो माशाअल्लाह कोठी वेरी नाइस माशाअल्लाह खूबसूरत मस्जिद सचानियां लैनी कब्रस्तान अजीज कब्रस्तान जितने मदफून है अल्लाह ताला उन्होंने दर्जात बुलंद करे रोज़े क़यामत तक करे अपनी शफात मिले आमीन कब्रस्तान सचानियां लैनी तो मस्जिद है सो चानी ना बोर्ड ठीक है मोटरसाइकिल भाई साहब मैं सोच दसना मोटरसाइकिल माड़ा रोज़ को था तक जनाब खलना गिरिटा को बंद करना तो इस कोठी ने बराबर चाहिए भाई साहब माड़ा मोटरसाइकिल मारना ब्रेक है तो क्या मट्ठा भी गया ना ये ठीक है इस कोठी ने शेदी जनाब बराबर खली जा सकता ठीक है आज जनाब तक मोटरसाइकिल मेरा खल चुका है चलो जनाब वो खली गया तो हूँ अगर जनाब निकलने सीधे ठीक है मेरा कोई मोल माशरा तक ने अगर राशि शबीर साहब क्या पाने लेटर पटर वो फिर जनाब नालो नाल है आइए आपका इंतज़ार था बारिश के बाद इंतज़ार की घड़ियाँ ख़त्म राशि शबीर साहब बारिश सर आज शरीफा ने ग्रां रट्टा शरीफ विच बारिश हुई तो हुई कौन खैरी शरीफ वो फिर रट्टा शरीफ होया ना उधर ताई बारिश हुई भाई साहब नहाते भी हैं बारिश विच वो दुए अज दिहाड़ी पिछले साल हुई उसी नहीं सर अज हुई ना चढ़ चढ़िया कोई तक होना चाड़ इतना सोहना चढ़िया वा अग्गा नजर मारो ना पूरी और सुनाओ सेहत डडू निकलते हो सुना बाहर कल सरकार में कला छोड़ी नसी गए हो मैं परेशान ना कोई नेट आया ना था, कोई आया सिस्टम लेट आए हो ना लेट गए हैं पहले मैं तो बे काला हो गया कल तो साला मालक बनता है पूरे का हाला मालक बनी गया सा पूरा सिस्टम साहिर है सिस्टम सॉन्ग लसिया तो सब माजर हो गया संता असा सिस्टम सॉन्ग के अंदर असा वीडियो है चलो असा शुगर मेरा लाल से मजाक करना सर राशि शबीर साहब ने मैं कहा रहा सा इन अगल फोन खसिया जोरे देने तो नहीं